वालेकुम जी आज हम बात करने वाले हैं शहरे कराची की शहर कराची कूड़े करकट गंदगी का ढेर बना हुआ है दुनिया के बहुत सारे इस तरह के शहर हैं मगर उनमें बहुत ही ज्यादा गंदा तरीन शहर अभी कराची को कहा जा रहा है मगर सिर्फ गंदगी और कूड़े ही के ढेर के रिकॉर्ड कराची के नहीं बल्कि अल्लाह की रजा वाले कामों में भी कराची अव्वल नंबर पर आता है कराची में हजार हाँ लोग अल्लाह की रजा के लिए अपने साल भर के हलाल पैसों में से करोड़ों रुपया लाखों रुपया हजारों रुपया अल्लाह की रजा के लिए खर्च करते हैं अल्लाह तला के नाम पर खर्च करते हैं और गरीबों के काम आते हैं इसी तरीके से बहुत सारी तनजीमें तहरीके और बहुत सारे इदारे भी हैं और बहुत सारे खानदान इस काम को सर अंजाम दे रहे हैं ऐसे ही एक ये भी एक एक खानदान जो अपने ही घर वालों से शुरू किया एक सिलसिला छोटा सा जो करोना के दौरान काम स्टार्ट हुआ क्या काम हुआ आप सामने देख रहे हैं कि राशन पैकिंग चल रही है राशन का सिलसिला इनका जो करोना के टाइम पे शुरू हुआ अब देखते ही देखते पांच साल गुजर जाने के बाद इनके साथ दो इदारे भी जुड़े और उन्होंने इनके साथ मिल के इस सिलसिले को आगे बढ़ाया जो कई सौ लोगों के घर का राशन पूरा कर रहा है इनकी बहुत ज्यादा अच्छी अच्छी नीयतें हैं इनका मिशन और विजन बड़ा है तो आए देखते हैं वीडियो को शुरू करते हैं कि आया के ये कहना क्या चाहते हैं फरहान भाई फरहान भाई आपने बताया कि फैमिली से शुरू किया चार पाँच साल पहले वो जो शुरू किया था और जो अभी सिलसिला चल रहा है और आगे की क्या प्लानिंग है ये थोड़ा सा बताइएगा हमारे व्यूअर्स को बस ये हमने कोविड में 2019 में शुरू किया था अपनी फैमिली से तकरीबन 20-25 हमारे ख़ानदान के जो लोग थे हमने उनके करीवारे। साथ उनके साथ हमने ये स्टार्ट लिया था और फिर अल्हम्दुलिल्लाह ये जब हमने शुरू किया तो हमारे साथ और भी लोग आहिस्ता आहिस्ता तावन फरमाते रहे ना तो फिर तकरीबन तीन साल हो गए हैं ये हमारे साथ अपना डे केयर सेंटर कराची क्लब ये सब शामिल हो गए ना और इनके साथ मिलके हमने तकरीबन पिछले साल भी 200 के करीब बैग्स हमने तैयार किए थे और इस साल भी अल्हम्दुलिल्लाह ये पहला फेज़ हमने इस दफ़ा रमज़ान से पहले शुरू किया है पिछले साल तो हमने रमज़ान में लिया था स्टार्ट इस साल हमने कोशिशें की कि रमज़ान से पहले इन लोगों के घरों तक हम ये राशन पहुँचाएँ और ये हम हर साल चाहते हैं कि इसको और ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर न इसको और ज़्यादा भरपूर तरीके से करें तो जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ मिल जाएंगे और हम ये कर सकेंगे तो इन इसको हम आगे चल के हमारी नीयत है कि इसको हम महाना भी शुरू करें ना कि थोड़ा थोड़ा करके कम से कम सौ घर या पचास घरों से हम स्टार्ट लें कि महीने की तरतीब हम बना लेना और इसको हम चाहते हैं कि ये बढ़ता ही चला जाए जैसे अल्लाह ताला ने 2019 में हमने 20-25 घरों से शुरू किया था अब अलहमदिल्ला हम 200 से अब घरों को हम पहुंचा रहे हैं और अब भी हमारी नीयत है कि हम चार पाँच सौ लोगों तक ये बैग्स हम पहुंचाएं ना और इन हमारी नीयत है और हम सारे फैमिली मेबर हैं हमारे भाई हैं हमारी बहन है जो अपना डे केयर सेंटर से हमें हमें सरप्रस्ती कर रही हैं उनके तान से और ये सारी जितनी भी डोनेशन है ये समंदर पार पाकिस्तानियों की है यहाँ से कराची से हमने किसी से भी कोई डोनेशन कोई भी चीज़ हमने ली नहीं है ना मांगी है इन पाँच सालों में और हम यहाँ खड़े होके किसी को नहीं देते ना यहाँ बुला के देते हैं हम ख़ुद डोर टू डोर जाके और ख़ामोशी से रात में हम ये सर्विस स्टार्ट करते हैं कि रात ही रात में हम लोगों को दे दें ताकि किसी को ये भी ना हो मोहल्ले वालों को या किसी को पता चले कि भाई ये किस तरह आ रहा है और कैसे आ रहा है और इसका लेने का तरीका भी यही है कि हम जिससे भी जिसे भी देते हैं उससे सिर्फ़ हम आईडी कार्ड लेते हैं और उसका फ़ोन नंबर लेते हैं और सिर्फ उसकी एक लिस्ट बनाते हैं जो हम अपने जो ये इदारे हैं अपना डे केयर सेंटर और कराची क्लब इनको हम सिर्फ प्रोवाइड करते हैं और ना हम चेक करते हैं ना किसी जो भी हमसे लेता है हम उसे कोई फ़ोन पर रबता नहीं करते हैं ना वेरीफ़ाई करते हैं बस ये हम अल्लाह की रजा के लिए कर रहे हैं हमारी नीयत साफ़ है और इसको हम यानी इसी तरह देख के करते हैं पर इस बोरे के अंदर क्या क्या चीज़ें आएंगी और वो उसकी मालियत भी एक अंदाज़े के मुताबिक कि कितने तक का ये एक बंदे को राशन दिया जा रहा है जी जी बताइए अल्लाम सबसे पहले थैंक्स फ़ॉर अल्लाह और उसके साथ साथ परवेज़ सिद्दीकी साहब और असलम बेग साहब जिनके ताबुम से ये तमाम चीज़ें हो रही हैं आज हमें पाँचवा साल है इसमें इराम हनीफ मैन किरदार है जिन्होंने इन सबको मोटिवेट किया हम सबको मोटिवेट किया इस काम के लिए इसमें हम कराची के सफ़ेद पोश लोगों के लिए ये राशन हम कर रहे हैं और डोर अच्छा। टू डोर दे रहे हैं किसी की ऐसा नहीं है कि तस्वीर ली जा रही हो वीडियो बनाए ऐसा कुछ भी नहीं है अलहमदिल्ला इसमें बाईस से तेईस आइटम है टोटल इसका वेट थर्टी फाइव के जी बन रहा है अच्छा जी हाँ इसमें दस किलो आटा है ये देखिए जी दस, दस किलो आटा आटा यहीं रख दें आटा सामने आ जाए और बताइए आटे के साथ ये एक खजूर है आधा किलो की सही। और मूंग की दाल है मूंग की दाल है सफ़ेद चने हैं मसूर की दाल है जाम शीरी है।, है और पांच मसाले हैं और पाँच किलो चावल हैं इसके अलावा कैचअप है बेसन है दो किलो चाय की पत्ती है चार सौ ग्राम और चीनी है पाँच किलो नमक है सॉल्ट और पाँच किलो ऑयल है और एक किलो खुश दूध है और ये और ये बेटा हो गई है इसके अलावा आपके बस ये तमाम चीज़ें हैं सामने आपके चीज़ें नजर आ रही हैं भाई ये दूध का पैकेट भी चला गया है तो काफ़ी सारे आइटम हैं ये आधा मैंने अंदर रखा हुआ है और आधा बाहर रखा हुआ है तो नॉर्मली जो बड़ी बड़ी तंजीमें डिस्ट्रीब्यूट कर रही होती हैं वो तकरीबन शायद इतना ही होता है जितना मेरे हाथ में है इस वक्त मगर अगर ये सारी चीजें भी इसमें डाल दी जाए तो इसको बांधने में भी मुश्किल होगी यस ऐसे ही है बिल्कुल इसी तरीके से बिल्कुल आपने सही कहा ये एक हाथ से नहीं उठा सकता एक हाथ से कुछ नहीं कुछ उठा सकता जान लगा के हाथों से ही उठा बिल्कुल ऐसा ही है ऐसा ही तो अच्छा तरीकेकार क्या है कि अगर मेरे पास किसी की कॉल आती है जी हाँ वो कहता है कि ताहा भाई मैं बहुत ज़रूरतमंद हूँ मेरी कोई तरकीब बना दें तो क्या तरीके का इसमें इसमें इस देखें ऐसा है इसमें हमारे कुछ फैमिली फ्रेंड्स हैं हमारी फैमिली के लोग हैं सबसे पहले तो हम उनको देते हैं अपने मोहल्ले में जो हमारे लोग हैं उनको देते हैं इसके अलावा हमारा एक फेसबुक पे, पे पेज है कराची क्लब न्यूयॉर्क के नाम से अपना ब्रुकन कम्युनिटी की जानिब से उनका भी एक पेज है इन दोनों पे जो मैसेज करता है वो वहाँ से वेरीफाइड करते हैं कि हाँ जी इनको डिलीवर किया जाए हम उनका एन और उनके मोबाइल नंबर से उनका एड्रेस पूछ के और उनके घर पर डिलीवर करते हैं मतलब आपकी फैमिली और आपके जो मोहल्ले वाले रिश्तेदारों के अलावा भी दिया जाए बिल्कुल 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 तो चलो ठीक है जी आप लोगों का ये वीडियो देखने का शुक्रिया तो अगर कोई ताउन आप लोगों में से कोई करना चाहता है या कोई ज़रूरतमंद है इनसे रबता करना चाहता है तो उसके लिए तरीका उसके लिए सीधा सिंपल तरीका है इसमें मोबाइल नंबर एक है जीरो थ्री टू वन एट सेवन डबल टू एट जीरो एट ये मोबाइल नंबर पाकिस्तान का है इसके अलावा हमारे फेसबुक पेज है कराची क्लब न्यूयॉर्क की जानब से और अपना ब्रोकन कम्यूनिटी की जानब से ये हमारे फेसबुक के पेज हैं जिस पे वो मैसेज कर सकते हैं बता सकते हैं या अगर कोई हमारे साथ कंपनसेट करना चाहता है कोई डोनेशन देना चाहता है तो वो उस फेसबुक पेज पे बोल सकता है बता सकता है जिस तरीके से भी वो देना चाहे जो कंट्रीब्यूशन वो करना चाहता है चलेंगे अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा हमें दुआ में याद रखिएगा मिलेंगे इन किसी और वीडियो में असलम आलैक वर्क